हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो सुबह सुबह मेरे घर में जो कुछ सामान ऑर्डर किया गया था वो आज डिलीवर हो चुका है। ये है वर्लपूल की 7.5 केजी की वॉशिंग मशीन, जो कि कॉस्टली नहीं पड़ी, 7,000 समथिंग की थी। तो मैं आपको बताती हूँ कि इसको चलाते कैसे। फर्स्ट वाले में तो कपड़े डाल दीजिए, फिर उसके बाद पानी भर दीजिए और आपको जितना वॉशिंग पाउडर ठीक लगे उतना डाल दीजिए। और बगल वाले में कपड़े ड्राई होते हैं, तो जिसमें कपड़े धोए जाते हैं उसमें 35 मिनट सेट कर दिया। उसके बगल में है ये ड्राई सोक, जो पानी बहाने के लिए होता है, और इसके बगल में लास्ट वाले में कपड़े सुखाने के लिए होता है। तो इस पे हमने 5 मिनट सेट कर दिया। बाय बाय फ्रेंड्स, लाइक एंड सब्सक्राइब, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।